हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके इस यूट्यूब चैनल नॉलेज नूर में। दोस्तों, बहुत दिनों से कई लोगों की यह रिक्वेस्ट आ रही थी कि जो लॉन्ग रूट की ट्रेनें होती हैं जिनकी जर्नी 25 से 30 घंटे की होती है, उसमें लोको पायलट की ड्यूटी किस तरह से होती है। मतलब कि उसके लोको पायलट कितने घंटे तक ट्रेन को चलाते हैं, क्या एक ही लोको पायलट कंटिन्यू ट्रेन को ले जाता है या वह चेंज होते हैं, जैसी कई बातें हैं जिसे आप सभी को जान लेना बहुत जरूरी है। आज के इस वीडियो में हम इन्हीं सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे। वीडियो को अंत तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिए। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, ट्रेन के ड्राइवर जो कि इंजन को चलाते हैं उन्हें लोको पायलट बोला जाता है। लोको पायलट के साथ एक ALP यानी कि असिस्टेंट लोको पायलट होता है। दोस्तों, इन लोको पायलट की जो ड्यूटी होती है वह शिफ्ट वाइज होती है, लेकिन इसके कुछ कंडीशन है जिसे आपको ध्यान से समझना पड़ेगा। दोस्तों, सभी लोग यही जानना चाहते हैं कि एक लोको पायलट की ड्यूटी कितने घंटे की होती है। अगर सीधे शब्दों में इसका जवाब जानना चाहते हैं तो वह है 8 आवर का। मतलब कि इनकी ड्यूटी 8 आवर की होती है। मतलब कि 8 आवर के बाद उन्हें दूसरे लोको पायलट को ट्रेन को हैंडओवर करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों, ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता क्योंकि ट्रेन लेट हो जाती है और 8 आवर के बाद भी वह उस स्टेशन तक नहीं पहुंच पाते जहां पर लोको पायलट चेंज करने की फैसिलिटीज होती है, क्योंकि किसी मेजर स्टेशन पर ही क्रू लॉबी को बनाया जाता है जहां लोको पायलट चेंज होते हैं और उनके रहने खाने की व्यवस्था होती है। इसलिए लोको पायलट की ड्यूटी के लिए एक क्राइटेरिया बनाया गया है कि 15 डेज में उन्हें 104 आवर की ड्यूटी करनी है। दोस्तों, इस 104 आवर को अगर हम 15 से डिवाइड करें तो यह अप्रोक्स 7 आवर आएगा। लेकिन ऐसा फिक्स नहीं होता, किसी दिन इनकी ड्यूटी 4 से 5 आवर की होगी और किसी दिन 10 से 12 आवर की भी हो सकती है। लेकिन ओवरऑल 15 डेज में 104 आवर से ज्यादा नहीं होने चाहिए। अगर ऐसा होता है तो 104 आवर के बाद जितने भी घंटे ज्यादा होंगे उतने घंटे का उन्हें ओवर टाइम का पैसा दिया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर एक समझने वाली बात यह है, अगर वह ट्रेन को अपने होम टाउन से, जहां पर वह अपने फैमिली या हॉस्टल में रहते हैं, से दूसरी जगह ले जाते हैं तो 8 आवर के बाद जिस स्टेशन पर उन्हें रुकने की व्यवस्था मिलेगी वहां उन्हें 8 आवर का रेस्ट दिया जाएगा। मतलब कि 8 आवर के बाद वह फिर दूसरी ट्रेन को अपने होम टाउन पर वापस लाएंगे। होम टाउन पर पहुंचने के बाद उन्हें 16 आवर का रेस्ट दिया जाएगा। मतलब कि अगेन 16 आवर के बाद ही उनकी ड्यूटी लगेगी। दोस्तों, अब हम यह समझते हैं कि लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल करने वाली ट्रेनों में यह कैसे मैनेज किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, मुंबई राजधानी एक्सप्रेस मुंबई सेंट्रल से चलती है और नई दिल्ली को जाती है। मुंबई से चलने के बाद बड़ोदरा जंक्शन पर लोको पायलट चेंज किए जाएंगे। वहां पर वह लोको पायलट रेस्ट लेंगे और वडोदरा का लोको पायलट ट्रेन को कोटा जंक्शन तक ले जाएगा और कोटा वाला नई दिल्ली तक ले जाएगा और 8 घंटे के रेस्ट के बाद पुनः वह वापस ट्रेन को लाएंगे। इस तरह से उनकी ड्यूटी 5 से 6 घंटे की हुई और इसी तरह से लोको पायलट की ड्यूटी मैनेज की जाती है। उम्मीद करते हैं आपको आपके क्वेश्चन का जवाब मिल गया होगा और जरूर कुछ सीखने को मिला होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।